ये एक ऐसा दिवाली पटाखा है जिसने हमें भी कंफ्यूज कर दिया, आखिर ये मेटल को वेल्ड कैसे कर सकती है। क्योंकि मैंने ऐसी बहुत वीडियो देखी है जिसमें बस ये दिवाली वाली अनार लोहे को वेल्ड कर देती है। लेकिन ऐसा करने से पहले हमने सोचा क्या ये अनार इन कांच को पिघला पाएगा। अब ग्लास को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर हमने इसे इन ईंटों के बीच में रख दिया। कांच को मेल्ट करने के लिए लगभग 1700 डिग्री फ़ारेनहाइट की जरूरत पड़ती है। और भाई इस चीज में तो ये बहुत बढ़िया काम किया, मतलब हम अनार की मदद से ग्लास को मेल्ट कर सकते हैं। अब मेन तो इस लोहे को वेल्ड करके देखेंगे, लेकिन इतनी दूरी की वजह से मेटल दिखाई ना देने के कारण एक बार तो मैंने इस प्लाई बोर्ड का ही सिस्टम हैंग कर दिया। लेकिन फिर से ट्राई करने के बाद हमने दोनों लोहे को जाकर देखा तो ओह, ये मेटल तो सच में वेल्ड हो गए। लेकिन अब तुम ऐसा कुछ भी ट्राई मत करना।